Good afternoon, everyone. It's a hot and sunny day in Delhi today. अरे वाह, कबूतर देखो कैसे उड़ रहे. बहुत ही धूप है आज. And afternoon because I'm talking to you around 12:45. And what more? देखो कितना धूप है. सर्दियों के मौसम में ऐसे धूप होए, हवा भी चले उसके साथ, तो सच में बहुत अच्छा लगता है. बस थोड़ा देर से ही स्टार्ट किया आज के दिन. दिस इज अ ग्लिम्स ऑफ माय गार्डन. मेरे अच्छे अच्छे प्लांट्स हमें भी छू रहा है. ये देखो, इधर देखो, अच्छा लग रहा है ना. और क्या, बस কি সুন্দর রোদ উঠেছে না সত্যি. সানডে এরকম রোদ, ছাদে বসে রোদ শেখলেও যেন শরীরটা আরাম হয়ে যায়. হাওয়া চললেও এরকম রোদে মাথা একদম এখানকার হয় না, বলে না চঙ্গা ফিল হয়ে যায়, একদম মস্ত হয়ে যায়, একদম ফিট লাগে. অ্যান্ড দ্য স্কাই ইজ অ্যাবসলিউটলি ক্লিয়ার টুডে, অ্যাবসলিউটলি ক্লিয়ার স্কাই. কোনো এ নেই, মেঘে কিচ্ছু নেই, পরিষ্কার সুন্দর আবহাওয়া, ওয়েদার. আর দেখি আজকে আমাদের কি প্রোগ্রাম, কি করি, কিভাবে দিনটা মানে সানডেটা আমরা স্পেন্ড করি দেখি. এই চলছে, যাই আমি ভেতরে যাই. মাই এভরিওয়ান টোল্ড মি মাম্মা আজ সানডে হ্যায় আপ কুছ মত বানাও. তো ও তো সহি বাত হ্যায় লেকিন ইয়ে তো ডেলি কা কাম হ্যায়, থোড়া সা পপস পপস রাখনা হ্যায়. তো লেকিন শাম কে লিয়ে তো কুছ বানানা হ্যায়, হালকা ফুলকা বানাউঙ্গি, বিকজ থোড়া সা সর্দি জুকাম হ্যাঁ মেরে নেই, মাই লিটল ওয়ান কা তো সর্দি জুকাম মে হালকা খানাই আচ্ছা হ্যাঁ গলে কে লিয়ে ভি. তো মে ডাল সোচ রহি হুঁ সুপি স্টাইল মে বানা দু, থোড়া সুপ কে তরহ. আর কে বানাউঙ্গি পতা, হালকা সা থোড়া সা আলু ফ্রাই কর দু, বস সিম্পল ইয়ে কর দেতি হুঁ. কুছ জ্যাদা না খানে কা হশ পশ নেই রাখতি হুঁ, ক্যোঁকি গলে মে প্রবলেম হ্যায়, তো ঠান্ড হ্যায় না, থোড়া সা পলিউশন কি ওজে সে ভি হো রা হ্যায়. দিল্লি কা তো আভি ইতনা পলিউশন পলিউশন করকে সব হাল্লা কর রহে হ্যায়, বাট বেসিক্যালি পলিউশন তো পহলে সে হি হ্যায়. স্মগি ইয়ে সব ওয়েদার জো হ্যায় না, ইসমে বহুত জ্যাদা এফেক্ট হোতা হ্যায়. বহুত লোক তো মাস্ক ওয়াস্ক লাগা কে নিকলতে হ্যায়, বাট আই ডোন্ট নো হাউ মাচ দ্যাট কেটার্স টু ইয়র হেলথ, বাট এনিওয়ে মাস্ক মে কুছ তো পার্সেন্টেজ ফরক পড়েগা. চলো আভি মেরা কাম হ্যায়, মে ডাল বেঠা দেতি হুঁ শাম কে লিয়ে. और अभी का तो आई थिंक लंच सब घर पे ही होगा, बाहर से मंगवा के, बट इसको मत देखना ये थोड़ा टुट्टे हो गया. तो लेकिन जो रात का है, थोड़ा सा आलू फ्राई बना दूंगी, थोड़ा सा मैं बना दूंगी क्या दाल, पतला पतला दाल है ना, बंगाली स्टाइल दाल. चलो ठीक है, स्टार्ट करती हूँ. तो सिंपल लाल मसूर की दाल आज मैं बैठा दी हूँ अभी, ठीक है. इसको हल्का, या मैं इसको तड़का दूंगी या तड़का ना भी दे सकती हूँ बॉयल करके खाली बटर के साथ, बिकॉज गले के लिए ना तड़का वड़का हो सकता है अच्छा नहीं हो, सो आई हैव टू टेक केयर ना, बिकॉज कल से एक काम है तो उससे पहले संडे का दिन रेस्ट लेके ठीक होना है ना, सर्दी जुकाम को भी ठीक करना है. तो मैं ये दाल बैठा दी और क्या, अभी देखती हूँ आलू फ्राई कर लेती हूँ थोड़ा, वो भी कम ऑयल में करूंगी. This is a typical Bengali simple khana. Bengali mein, Bengali khana mein panch phoron, kalonji, ye sab phoron, phoron matlab tadka zyada chalta hai. To ye zukham ki wajah se kam tel mein, isse bhi kam tel mein sab banate, utne kam dalenge to swad bhi to nahi hoga na. To kam tel mein, kam haldi, kam mirch mein, because gale mein lagta hai na if you are having sardi zukham. तो उसमें कलौंजी और हरी मिर्च में डाली हूँ, क्योंकि हरी मिर्च का खुशबू अलग होता है. अरे ये ज्यादा डाली है फिर भी, चलो क्या करें, थोड़ा सा इससे भी कम डालना चाहिए था कश्मीरी में. अभी मैं क्या कर रही हूँ, इसमें मैं आलू छौंक रही हूँ, ये देखो बस
거기. 밥 있고, 토라사 발사사. इधर उधर करके फिर इसमें थोड़ा सा टमाटर मेरे पास है, टमाटर डाल के इसको हल्का पानी दे के बॉयल होने दूंगी। और जब इसको थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा मिर्च नहीं, थोड़ा सा हम लोग चीनी डालते हैं, थोड़ा सा पिंच ऑफ सॉल्ट स्वाद अनुसार डाल के। और जब ये हो जाएगा ना, हमारे बंगाली में एक लाल घी होता है, मतलब घी जो होता है वो रेड कलर का होता है बंगाली घी स्पेशली। व्हाइट नहीं, व्हाइट घी भी आप डाल सकते हो। वो थोड़ा सा ऊपर से घी डाल के उसको एक अच्छा सा खुशबू आएगा, फिर ये ऑन द टेबल सर्व कर दूंगी। तो अभी क्या हो रहा है, अभी हम लोग इसको थोड़ा सा फ्राई करके नमक और हल्का सा चीनी स्वाद अनुसार दूंगी, देखिए पानी देके ढक रही हूँ। चलो मैं कर लू काम। देखो ये मेरे दाल उबल गया, इसमें से ना मैं आधा दाल किसके रख लूंगी पता है, और पकौड़ा, तो फटाफट दाल के पकौड़ा भी बन जाएगा। और आधा दाल जो है उसका मैं तड़का दे दूंगी, तो हल्का दाल भी हो जाएगा, दाल के पकौड़े हो जाएंगे। दो परवल है, दो परवल फ्राई कर दूंगी, आलू की सब्जी आई थिंक इसमें हो जाएगा। लेट मी सी मैं कितना कर पाती। चलो ऑन द प्रोसेस ऑफ यू नो हिट एंड फ्राई, चलो देखती हूँ कितना हो पाता है। ये देखो ये कलौंजी और सूखा मिर्च का फोरन देके ना हम इसको बहुत कम तेल में इसमें कर लेते हैं, हो गया। अब इसको इसकी जो खुशबू आएगा ना वो हम लोग क्या करेंगे, दाल में डालेंगे। और जब तक ये कलौंजी के क्रैकल क्रैकल आवाज आएगा तब वो होगा। तो क्रैकल क्रैकल आवाज हो गया, अब मैं इसको ऐसे डाल रही थी, तब मेरे कैमरा थोड़ा इधर उधर जा रहा था क्योंकि तब मैं बना रही थी, सो हो गया मेरा डाल। अब मैं इसको थोड़ा सा बॉईल होने दूंगी, माय लिटिल वन की उसको कुछ चाहिए था लेके गया, तो अब मैं इसको बनाने दूंगी। बना के इधर मैं क्या कर रही हूँ, इधर इसी कढ़ाई में बोलोगे हल्का सा तो वो है, उसी में मैं ना दो परवल है फ्राई कर लेती। हल्दी मिर्च डाल के भी फ्राई किया जाता है, मैं उतना नहीं कर रही हूँ, सिंपल दो परवल है। ओने के पाका पटोल खाना नहीं जानी बट आमी खाई, आमरा खाई, तो प्लीज मेरे माइंड करबेन ना, आमाको पाका माने पटोलटा एकटू पाका पाका खेते ही भालो लागे। तो विथ द बीच ओने के बीच छड़िए खाए, नीचे नीचे चॉइस खाबार, देखुन खाबारटा तो निजेर एब्सोल्युटली चॉइस, तई ना, कि करा जाबे सेटा प्रत्येकेर निजेर टेस्ट बड्सेर उपर। তো আমি এখন কি করছি, আমি এর ভেতরে দুটো পটল দিয়ে দিচ্ছি, দিয়ে আই উইল জাস্ট মেক ইট ইনটু আ পারভেল ফ্রাই। দেখো ওটা একদম পাকা পটল গুলো, পাকা পটল ফ্রাই খেতে আমার খুব ভালো লাগে, তো বেসিক্যালি এটা বলবে আমার টেস্ট বাড়তে চেষ্টা করে। তো ডালটা এটা আমার এই আমার ডালের বড়ার মিক্সচার তৈরি, কি কি দিয়েছি বলো তো, এই দাঁড়া আমি এতে আজকে দিয়েছি সিম্পল কালো জিরে, একটুখানি কাশ্মীরি মির্চ পাউডার, একটুখানি সুজি, একটুখানি ব্যাসন, অল্প অল্প বানিয়েছি। কেন বলো তো, ডালের বড়াতে নাকি জানি আমাদের খুব স্বাদের লাগে, আর বাঙালিদের রান্না তো বলে না, একটু বড়া ফড়া না করলে হয় না, আরো কম তেলে করলে হতো, কিন্তু একটুখানি একটু তেল দিয়েছি, দিয়ে এটা করে নিই, দু সেটে হয়ে যাবে, দুবারে করলে এটা ডালের বড়াটা হয়ে গেলে, ডালের বড়াটা হয়ে গেলে তেলকে এটা হয়ে গেলে আমার রান্না কমপ্লিট। বেশিক্ষণ নয়, ছোট ছোট পদ কিন্তু অল্পর উপর, বিশেষ কিছু না। মাই লিটল ওয়ান সেইং মামা হাম তো মঙ্গওয়াই হ্যাঁ খানা, আপ কিউ ইতনা বানানে যা রে আজ, ইতনা বানানে কি কেয়া জরুরত থা। তো মানে বলা বেটা এক তো শাম কে লিয়ে চাইয়ে আর দুসরা কাল কে লিয়ে ভি থোড়া হো জায়েগা আর তিসরা মেরে থোড়া ফ্রেন্ডস কে সাথ আচ্ছে সে কেয়া পিয়া কেয়া কেসে টাইম পাস কিয়া কেসে সন্ডে বিতায়া ও ভি বাত হো জায়েগা, তো ইসলিয়ে
चलो ये ना पकोड़ा बना लेती हूँ, ठीक है। ये बन गया है हमारा सिंपल सिंपल तले हुए पकोड़े। ज्यादा नहीं बनाई हूँ, थोड़ा थोड़ा ही बनाई हूँ, बिकॉज खाली इवनिंग के लिए है, लेकिन बन गया, ठीक है। तो ये सब मैं ऑन द टेबल दिखाऊंगी। उधर आलू ऑलमोस्ट हो गया है शायद, तो वो हो जाएगा तो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देखो आलू इज ऑलमोस्ट डन। अब इसमें ना थोड़ा सा घी डाल दूंगी, थोड़ा सा। अब थोड़ा सा होने दूंगी, हल्का सा और सूख जाए तो बस हो जाएगा। देखो ये मैं बोल नहीं रही थी, रेड कलर की घी हमारे थोड़ा सा बंगाल में ये खाते हैं, बोईतोना घी है, तो बहुत सारे घी है, झोरना घी होता है, तो ये थोड़ा सा ये कलर में होता है, इस तरह का कलर में होता है, रेड कलर का, खुशबू बहुत अच्छा होता है। तो ये डाल के, मैंने ऑलरेडी डाल दिया, डाल के बस हो गया। अब इसको थोड़ा ढक दूंगी, खुशबू आने दूंगी, फिर खाना कंप्लीट। और फिर ऑन द टेबल, ये है सिंपल ऑन द टेबल शाम के खाना विदाउट मिर्चा। ये डाल, क्योंकि गले में प्रॉब्लम था ना, मिर्च नहीं डाली। दिस इज आलू की सब्जी, मुचार परवल और पकौड़ा, थोड़ा थोड़ा करके बनाई हूँ, शाम को हो जाएगा। तो ये है फ्रेंड्स, जैसे बनाती हूँ जैसे करती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। खाना ही तो है, मन से खुशी से एंजॉय करके खाओ बस, और क्या, ऐसे ही संडे बीत जाएगा कुछ कुछ करते करते। কি করছি বলো তো? আমি ডাস্টিং ডাস্টিং করতে করতে আমি মনে হলো যে তোমরা ভাববে না এত ডাস্টিং করছি আমি। আজকে আমি টিস্যু পেপার দিয়ে ডাস্টিং করে তোমাদের দেখাচ্ছি এখানে অ্যামাউন্ট অফ কার্বন বা এই একদিন ছেড়ে ছেড়ে ডাস্টিং করলেও ঠিক এতটা হয়। কি করে হয় আমি জানি না, বাট হয় দেখো। আর সেটা না পরিষ্কার করলে কি হবে, করতে তো হবে, তাই জন্য আমি চটপট পট পট এগুলো কমপ্লিট করে নিচ্ছি কাজগুলো, তাই না? আর কাজগুলো না একটু খুঁজে খুঁজে করে নেওয়াই ভালো, বলে না? ছোটখাটো ঘরের কাজ নিজে নিজে করো। বলবে কি করছো, আমি এই ধারে ঘুরে এই দিকটা ডাস্টিং করছি। ছোটখাটো ঘরের কাজ টুকটুক করে নিজে করে নাও, ব্যাস হয়ে গেল কমপ্লিট। কম মিনিট আর লাগে, এক দু মিনিটের কাজ। রোজ যদি একটু ডাস্টিং করে নাও না, এ রোজ না হয় একদিন ছেড়ে ছেড়েও যদি ডাস্টিং করো, তাহলে নট ম্যাক্সিমাম মোর দ্যান 2 মিনিটস। আমি সত্যি এতেও দেখছি ভিডিওতে 2 মিনিটেই হয়ে গেল। চলো এবার আমি অন্য কাজ করি। কটা বাজে মা, 2:30 বেজে গেছে গো। এবার আমি চললাম, আমাদের একটু লাঞ্চ করা বড় দরকার। যাই গো, লাঞ্চ করে নিই আমরা, ঠিক আছে? আর এইগুলো তোমাদের বলছি রিসাইক্লিং অফ গ্লাসেস। এই গ্লাসটা না ভেঙে গেছিল, ভেঙে মানে কি ক্র্যাক হয়ে গেছিল, দেখো দেখো, এই গ্লাসটা এই দেখো, এইখানে দেখলে বুঝতে পারবে। এই গ্লাসটা এই দেখো একটা ক্র্যাক আছে, দিস অ্যাকচুয়ালি এ ব্রোকেন গ্লাস। তো আমি এটাকে এইভাবে রিইউটিলাইজ করে নিয়েছি, ফেলবো কেন, এই মোটামুটি করে এমনি করে সাজিয়ে দিলাম, হয়ে গেল ব্যাস আমার কাজটি কমপ্লিট ড্রয়িং রুমে। এবার যাই একটু খাওয়া দাওয়া সেরে নি, উই হ্যাভ টু ডু আওয়ার লাঞ্চ নাও, হ্যাঁ না, দের হো গিয়া কাফি। চল আজ দুপুর কে লাঞ্চ কে লিয়ে হাম লোগ ইয়ে মঙ্গওয়ায়ে হ্যায় ছোলে ভটোরে অর আলু কে পরোঠে। ছোলে ভটোরে কে সাথ ইয়ে ছোলে দিয়ে আলু কে পরোঠে কে সাথ আই থিং দে হ্যাভ গিভেন সাম ডাল অর সবজি, উই হ্যাভ টু সি। বাস ইসি মে আমারা হো জায়েগা, ঠিক হ্যায়। অর জো বানা হ্যায় ও তো রাত কে লিয়ে, চলো লাঞ্চ কর লেতে হ্যায়, হ্যায় না। আজ খানা খানে কে বাদ সোচা থোড়া সা রেস্ট লে লু, 5-10 মিনিট 15 মিনিট। অ্যাকচুয়ালি ইফ ইউর লিটল ওয়ান ইজ নট ওয়েল, জুকাম সর্দি হতা হ্যায় না, পেরেন্টস কো তো ওয়ারি হতা হি হ্যায়, কাল সবকো, এভরি ওয়ান হ্যাজ টু বি ইন দেয়ার ওয়ার্ক প্লেস। আজ কোশিশ কিয়া যা রা হ্যায় দাওয়াই ওয়াই খা কে ঠিক হোনে কা, বস 5-10 মিনিটস রেস্ট অ্যান্ড মেবি 15 মিনিটস রেস্ট, উসকে বাদ উঠ যাওঙ্গি, ফির লিটল লিটল কাম হ্যায় ঘর কা না, ও কমপ্লিট কর লুঙ্গি, হ্যায় না, হ্যায় না মিকি। ইধর আই থি মে থোড়া সা ইস সাইড কা ক্লিনিং করকে, থোড়া সা বলোগে ক্যা কর রে হো, মে থোড়া সা টেস্টিং কর রহি থি, টেস্টিং তো করনা হি পড়েগা না, হাফ কাম
तब खाने से पहले की थी, आप इधर कर लूँ, ये डिपीज कल धोई थी ना, ये इधर रख दी हूँ। अच्छा लगता है ना ऐसे कलरफुल डिपीज कुछ ना कुछ स्टोर करने के लिए, अच्छा लगता है। एंड दिस ऑर्गेनाइजर ऑफ माइन, पता नहीं मेरे को बहुत पसंद है, इट इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट, बिकॉज ये जो आइडिया है ना, मेरे को बहुत शौक था एक ऑर्गेनाइजेशन मतलब ऑर्गेनाइजेशन की एक ऑर्गेनाइजर बनाने का, ठीक है। तो ये जो है ना जैसे मेरे मन की ख्वाहिश पूरी हो गई, तो इस तरह से इधर रखी हूँ। और बोलोगे ये क्या है, ये एक बास्केट है, इसमें सॉक्स वगैरह रहते हैं, ये बेडशीट्स का डब्बा है, खाली डब्बा रखा हुआ है, उसके ऊपर ये रख दी हूँ, तो कलरफुल कलरफुल भी बन गया, अच्छा सा भी लग रहा है ना। तो इस तरह से सिंपल सिंपल सजा देती, इतना कुछ बोलते हैं ना घर में ही जो चीज मिलता है उसी चीज से फिर सजा देती। ये जैसे पता है दिस इज एक्चुअली वो ITC का गुडी बैग दिवाली में देते हैं, उसी को सजा ले जाके इस तरह से स्टोरिंग के लिए रखी। ऐसे ही सिंपल सिंपल काम, थोड़ा डस्टिंग डस्टिंग कर लिया, थोड़ा काम कंप्लीट कर लिया, हो गया। चलो और थोड़ा थोड़ा काम कर लूँ, है ना। देखो ये इधर भी रख दो तो अच्छा लगेगा, इस तरह से थोड़ा मिक्स एंड मैच करके सजा देती, क्या ये इधर रख दो तो अच्छा ही तो लगेगा, है ना। तो ऐसे सजा दिया थोड़ा सा, घर को भी क्लीन कर लिया, संडे का काम भी हो गया, घर का थोड़ा सेटअप भी थोड़ा सा चेंज हो गया, और थोड़ा मतलब बोलते हैं ना कुछ यू नो आई प्लीजिंग हो गया। चलो ये इधर रख दिया तो अच्छा लगा, ये उधर रख दिया तो अच्छा लगा। बट बिलीव मी वन थिंग आई विल टेल यू, दिस टर्टल इज सो सॉफ्ट, ये बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही मतलब इसमें सोने में ना माथा रख के बहुत आराम मिलता है। तो ऐसे है, और बस ऑलमोस्ट वर्क डन फॉर द डे। अभी थोड़ा सा कहीं कुछ थोड़ा काम बाकी है तो कर लेती हूँ, बस हो जाएगा। और एक चीज पेरेंट्स के लिए, इफ यू आर अ डॉटर, इफ यू आर अ सन, एवरीबॉडी इज इम्पोर्टेंट, सन्स हैव इक्वल इम्पोर्टेंस इन लाइफ, डॉटर्स हैव इक्वल इम्पोर्टेंस इन लाइफ, है ना। And children, you should all love your parents. This is my thought for the day. बस इसी रूम का थोड़ा सा डस्टिंग कर लिया और उधर का थोड़ा सा एंटरटेबल कर लिया, बस हो गया, खाना वाना बना लिया, संडे तो है, ऑलमोस्ट काम कंप्लीट। तो चलो फ्रेंड्स, लव यू ऑल, एंड प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल, प्लीज लाइक माई चैनल, एंड प्लीज डू रिंग द टिंग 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 वाला बटन, है ना। आज आज ना मैं थोड़ा सा बिजी हूँ क्योंकि माई लिटिल वन इज नॉट वेल, तो आज मैं जल्दी जल्दी कंप्लीट करती हूँ, है ना, क्योंकि दवाई वगैरह दे के टुमारो एवरीबडी हैज टू बी बिजी इन देयर वर्क स्केड्यूल, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है ना, मम्मी हूं ना एट द एंड ऑफ द डे। तो चलो बाय बाय, सी यू, लव यू ऑल माई फ्रेंड्स, एंड प्लीज एंजॉय योर संडे, मस्ती से खुशी से मजे से रहो सब लोग, है ना। चलो बाय, सी यू, एंड कल खूब सारी बातें करेंगे, खूब सारी मस्ती करेंगे, है ना।